है, उसे फ्लैट कभी ना सुलाएं, हमेशा पिलो के ऊपर ही उसका सिर रख के ही सुलाएं बच्चे को जब भी सर्दी खांसी हो तो। और आप विक्स यूज कर सकते हैं, बेबी रब विक्स आता है बच्चों के लिए, वो बेबी रब विक्स आपका 3 मंथ प्लस बेबी में आपको यूज करना चाहिए। अगर 3 मंथ से नहीं छोटा है आपका बेबी तो आपको होममेड विक्स यूज करना चाहिए। होममेड विक्स कैसे बनाएंगे आप? होममेड विक्स बनता है, आप घी लीजिए छोटा, मैं आपको बताती हूँ एग्जांपल कि 1 चम्मच आपने घी लिया, उसे एक बर्तन में आपने गैस में गर्म कर लिया घी को, और उसमें आपने 4-5 कली उसमें आपने कपूर की डाल दी और अच्छे से मेल्ट हो गया आपका कपूर, और फिर उसको आप एक बॉटल में रख लीजिए, वो जम जाएगा घी। इस होममेड बेबी विक्स को आप अपने छोटी बेबी में यूज कर सकते हैं, उसके चेस्ट में लगाइए, उसके बैक में लगाइए, हाथ पैर में लगाइए।